अस्सलामुअलैकुम। मरियम किचन में आज मैं आपके लिए सीख कबाब की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये चिकन के सीख कबाब हैं। बहुत आसानी से बन जाएंगे और बहुत लंबा तरतब भी आपको नहीं करना पड़ेगा कि जो बारबेक्यू का अरेंजमेंट करना और फिर सीख कबाब। तो इस तरह से बना के भी आप वही मज़ा वही जायका लेकर इसको एंजॉय कर सकते हैं। अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। कबाब बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो सीने के पार्ट लिए हैं मैंने चिकन के। बोनलेस चिकन इसमें इस्तेमाल करना है। 5 से 6 हरी मिर्चें लेनी है, 5 अदद प्याज है, लहसुन ये पूरा एक बड़ा जवा था वो मैंने लिया है, और अदरक है तकरीबन ये 1 टेबल स्पून अदरक लेना है और 2 टेबल स्पून लहसुन लेना है। इन सब चीज़ों को मैं चॉप करूँगी, चॉपर में डाल के इनको चॉप करना है। ये चिकन को भी मैंने चॉप कर लिया है। प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्चें ये सब चॉप हो गई हैं और इनको सबको मिला दूंगी। इसके बाद इसमें स्पाइसेस ऐड करने हैं। सबसे पहले इसमें मैं डाल रही हूँ 1 फुल चम्मच भर के खाने का चम्मच गरम मसाला पाउडर, 1 चाय का चम्मच नमक। नमक को अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा किया जा सकता है। और 1 ही खाने का चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसमें भी क्योंकि हमने हरी मिर्चें भी डाली हैं और वो स्पाइसेस भी अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा किए जा सकते हैं। तमाम मिक्सचर को अच्छी तरह से मिक्स करना है। एक और चीज़, वैसे तो जो चिकन का मिन्स होता है या चिकन को इतना ज़्यादा बाइंडिंग के लिए चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती, ये बाइंड हो जाता है खुद ही बहुत अच्छे तरीके से। लेकिन फिर भी अगर कोई अनईज़ी इसको टैकल करना मुश्किल हो तो आप एक मुट्ठी भरकर कोई भी चीज़, बेसन डाल सकते हैं, और जो घर में आम आटा खाने के लिए इस्तेमाल होता है गंदम का आटा, वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक मुट्ठी भर के, हाथ की जो मुट्ठी है उसको भर के मैं डालूँगी आटे का। और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये अच्छी तरह से इसको मिक्स करके तकरीबन आधे घंटे के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दें, और इसके बाद इसको मैं स्टिक्स पे लगाऊंगी। शाशलिक स्टिक्स यूज़ करूँगी उसके लिए, वो अभी मैं आपको दिखाती हूँ साथ साथ। अच्छा, ये अब इसके मैं कबाब बनाना स्टार्ट करूँगी। ये इस तरह से शाशलिक स्टिक लेके और इसका ये मसाला लेके इस तरीके से इसको स्टिक में फोल्ड कर देना है, और इसके जो ये कॉर्नर हैं थोड़ा सा बस इसको यहाँ से प्रेस करके, और किसी भी एक प्लेट को पहले थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लें और फिर ये कबाब बनाकर रख लें। ये देख लें, आपके सारे कबाब तैयार हो गए। बस एक छोटी सी टिप है, एक बात का ख्याल रखिएगा कि स्टिक्स के ऊपर बहुत कम क्वांटिटी में कीमा लगाना है, इतना कि स्टिक उसको होल्ड कर सके और कबाब इजीली जो है वो स्टिक पे आ सके। तो इस तरह से सारे कबाब तैयार कर लिए मैंने। अब इनको मैं थोड़ी देर के लिए या तकरीबन 1-2 घंटे के लिए तो मस्ट इनको मैं फ्रिज में रखूँगी। उसके बाद इनको शैलो फ्राई करना है और फिर ये हमारे कबाब तैयार हो जाएंगे। इस तरह से पकड़ के ऑयल में इसको डालना है। ऑयल मैंने थोड़ा सा लिया है, और कबाब को उस वक्त तक बिल्कुल नहीं पलटना जब तक कि ये एक साइड से थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन सा ना हो जाए। चूल्हे की आंच मीडियम लो रखनी है, और ये मैंने नॉन स्टिक पैन लिया है। एक साइड इनकी लाइट सी गोल्डन हुई है तो मैंने इसकी साइड पलट दी है। बहुत इजीली
स्टिक से पकड़ के पलट दें या किसी भी चिमटे के साथ आप इसको पलट सकते हैं। साथ साथ थोड़ी थोड़ी देर बाद इनकी साइड्स को टर्न करते जाएं ताकि ये अच्छे से पक जाएं। चूल्हे की आंच कम ही रखिएगा क्योंकि फिर ये कबाब ऊपर से तो जल्दी से ब्राउन हो जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे, इसलिए धीमी हल्की आंच पे, हल्की से थोड़ा तेज़ आंच आपने इसमें इस्तेमाल करनी है। यहाँ पे अब कुछ कबाब मैंने फ्राई कर लिए हैं, उसको मैं आपको दिखा देती हूँ कि इसके बाद हमने क्या करना है। एक ये कोयला जिसे मैंने जला के रखा था, इस पर मैं थोड़ा सा ऑयल डालूँगी और इसको किसी भी ढक्कन के साथ ढांप के कोयला इसमें से मैंने निकाल लिया है। और अब आखिर पे इस पर थोड़ा सा बटर लूँगी मैं, ये बटर लें या घी, वैसे प्रेफरेंस जो है वो मैं बटर को ही दूँगी। वो लेके उसको वो थोड़ा सा मेल्ट करके और उसका भगार इसके ऊपर मैं लगाऊँगी। मेल्टेड बटर इस तरह से मैं इनके ऊपर डाल दूँगी और ये सर्विंग के लिए तैयार है। थी हमारी आज की रेसिपी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे अपना फीडबैक दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। दुआओं में याद रखिएगा। मरियम किचन विद साइमा ज़ाहिद से अल्लाह हाफिज़।